बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में एक लड़की रहती थी। उसका नाम था श्यामा। उसका रंग काला था, इतना काला कि लोग उसे अंधेरी रात कहकर बुलाते थे। गांव के बच्चे उसका मजाक उड़ाते और बड़े लोग उसे अपशकुन मानते, लेकिन किसी ने कभी उसके दिल को नहीं देखा। उसका दिल सोने जैसा था। श्यामा की माँ बचपन में ही गुजर गई थी। उसके पिता रामू ने दूसरी शादी कर ली। उसकी सौतेली माँ चंद्रा, नाम चंद्रा पर दिल बिल्कुल अंधेरा। वो रोज श्यामा को ताने देती, तेरा चेहरा देखकर तो दिन भी खराब हो जाता है। श्यामा चुप रहती, बस रात को आसमान देखती और सोचती, भगवान मुझे ऐसा क्यों बनाया। एक दिन गांव में एक नया लड़का आया, आरव। वो शहर से आया था। जब उसने पहली बार श्यामा को देखा तो वो हंसा नहीं, बल्कि बोला, तुम्हारी आंखें बहुत खूबसूरत हैं। श्यामा हैरान रह गई। पहली बार किसी ने उसके रंग से ऊपर उठकर उसे देखा था। धीरे धीरे दोनों दोस्त बने और दोस्ती प्यार में बदल गई। दोनों चुपके चुपके चिट्ठियां लिखते। श्यामा लिखती, तुम्हारे बिना मैं कुछ नहीं हूँ। आरव जवाब देता, तुम मेरी दुनिया हो। लेकिन कहानी में ट्विस्ट आना बाकी था। एक दिन चंद्रा को सब पता चल गया। उसने गुस्से में कहा, एक काली लड़की प्यार करेगी, ये कभी नहीं होगा। उसने दोनों की चिट्ठियां छुपानी शुरू कर दी। फिर एक दिन उसने नकली चिट्ठी लिखी, आरव के नाम से, मैं तुमसे प्यार नहीं करता, तुम बहुत बदसूरत हो। श्यामा का दिल टूट गया। उधर आरव को भी नकली चिट्ठी मिली, मेरी शादी हो गई, अब मुझे भूल जाओ। दोनों अलग हो गए। कुछ महीनों बाद श्यामा की शादी एक अजनबी आदमी से कर दी गई। वो आदमी अजीब था, उसकी आंखों में कुछ रहस्य था। एक रात श्यामा ने सुना वो कह रहा था, मेरा बदला अब पूरा होगा। श्यामा डर गई। धीरे धीरे उसे पता चला, वो आदमी कोई साधारण इंसान नहीं था। वो एक तांत्रिक था और वो श्यामा को बलि देने वाला था। लेकिन उसी रात अचानक दरवाजा टूटा और अंदर आया आरव, मैं तुम्हें बचाने आया हूँ। असल में उसे सच्चाई पता चल चुकी थी। तांत्रिक ने हमला किया, लेकिन श्यामा ने पहली बार खुद के लिए लड़ाई लड़ी। उसने आग में जलती लकड़ी उठाई और कहा, आज मैं डरूंगी नहीं। और उसने तांत्रिक को हरा दिया। गांव वालों को सच पता चला। सब शर्मिंदा थे। आरव ने सबके सामने कहा, सुंदरता रंग में नहीं, दिल में होती है। श्यामा पहली बार मुस्कुराई और इस बार उसकी मुस्कान सबसे खूबसूरत थी।